आगे चल छुपी क्या बनाएंगे तो आज बनाएंगे छुपी वाली मैगी ना गाइस। ये हो रही है हमारी बारिश वाला मौसम। तो इस मौसम क्या खाने। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू द छाप किचन। आज बारिश जैसा मौसम हो रहा है तो आज हम इस मौसम में बनाएंगे मैगी। मैगी मैगी 2 मिनट में बनने वाली जो कि आज तक बनी नहीं है। तो आज हम चुकी वाली मैगी बनाएंगे। बहुत जो सबने खा रखी है पर चुकी सबकी फेवरेट होती है। तो यहाँ पे हमने कर दिया है हमारा तेल गरम। जो गाइस तेल गरम हो चुका है। जीरा हो गए बहुत हार्ड स्टेप होने वाला है। सबसे हार्ड स्टेप 3 2 1 बस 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 देखो आ गई। मुझसे ज्यादा सैफ अच्छा करने बैठ रही हूँ। बना तो मैं ही रही हूँ सिखाऊंगी तो मैं ही। क्या ये नहीं करें मैं कर लूँ सब कुछ। डोंट वरी यू गो एंड आई विल टेक यू। देख तो नहीं मैं देखेगा क्या नहीं। मुझे डिस्टर्ब होता है मुझे डिस्टर्ब होता है बहुत ज्यादा। हट जा वो जल जाएगा इतनी देर में तो काटेगा इतनी देर में। चल जाने कोई दिक्कत नहीं है। अच्छे नहीं लगते मुझे इसलिए नहीं काटना नहीं आता है इसलिए इसने मुझे प्लीज काट दो। अच्छे नहीं लगते नहीं कोई बोला कि दीदी आप काट अच्छे ही नहीं लगते बट टमाटर से टेस्ट आता है बेकार लगता है। गाइस टमाटर मैंने काटा था आपने देखा था मैंने काटा था। झूठी मैंने काटा झूठी मैंने देखा है वीडियो में दिखाया है मैंने। झूठ बोलेगी हेल्प कर रही हूँ मैं तेरी तुझे कुछ आता ही नहीं सिखाया ही मैंने है। इसका भी सैंडविच बना के बताऊंगा देखते हैं किसको ज्यादा आता है। ठीक सैंडविच चैलेंज करेंगे 500 वर्सेस 10। ये कचरा कौन साफ करेगा यार देखना गाइस खाए कचरा देखो कितना हाइजीनिक से काम करता हूँ मैं। ये यहाँ पे फैला पड़ा है यहाँ पे भी है यहाँ पे भी है बताओ कौन सा। और जब आप बनाती ना मसाला वहां पड़ा रहता। गाइस मसाला डालने का टाइम आ चुका है तो मसाला डाल देंगे। आप ज्यादा करेंगे सिखा दी मेरे को। आप कमेंट करके बताना ऐसे किसने सिखाया होगा। ऑब्वियसली मैंने सिखाया होगा ना और किसने सिखाया होगा। गाइस इसमें पानी मैंने डाला है। सूप है सूप सच बता मैंने डाला है नहीं डाला। हाँ भाई मैंने डाला है अभी तो ला बन गई मैगी। जिस इंसान ने इतना पानी डाल दिया उसको जलाने के लिए बैठा तो तूने बोला था पानी मैंने नहीं डाला। हाँ तो मैंने नहीं डाला मैंने नहीं डाला तो ये बोल रहा था ना। नहीं मैं ये बोल रहा था कि चीज डाला मैंने नहीं डाला। जलाता रहे आराम से। मैं अब पकौड़ी बनाऊंगी। ये देखो मैंने इसको काम पे लगा दिया क्योंकि मैंने इसकी मैगी में मदद करी थी तो इसको भी मेरे को पकौड़े में करनी पड़ेगी। ये देखो कर रहा है। गाइस अब बारिश का मौसम हो रहा है बाहर मौसम ने रेड अलर्ट दे रखा है अलवर में तो बारिश यहाँ पे हो रही है। मेरी मम्मी को पकौड़े खाने थे अब मम्मी को पकौड़े खाने और मैं ना बनाऊं पॉसिबल नहीं है ना। तो ये दाल के पकौड़े हैं। दाल रात में भिगोई थी पीस ली है। अब मैं इसमें डालूंगी इंग्रेडिएंट्स सामान। देखो मैं क्या क्या डालूंगी। गाइस ये 2 दाल का मिक्सचर है और इसमें मैंने सूजी डाली है। अभी मैं इसमें प्याज डालूंगी और इसमें मैंने ग्रीन चिल्ली और अदरक पीस रखी है वो डालूंगी फिर ये प्रॉपर मिक्सचर बनेगा। मम्मी आने का मुझे तो टेस्ट करेंगे नमक डालने चलते हैं। नमक टेस्ट कर देना तो चाहिए करेंगे। फिर मत बनाओ मम्मी हेल्प कर रही है और ऐसा करो आप आपने भी 4 पकौड़ा ले 4 पकौड़ा आप ले जाओ मैं आटा लिया 4 पकौड़ा मैं ले जाऊंगी। सही है चम्मच से। गाइस मुझे भी मम्मी की हेल्प लेनी पड़ गई थोड़ी सी नमक टेस्ट के लिए और अभी ये पूरा बैटर रेडी हो गया है और तेल भी गर्म हो गया है। अब बनेगी हमारी पकौड़ी टेस्टी टेस्टी। अगर आपको खानी है तो लाइक और कमेंट और शेयर कर देना मैं आपके घर पे भिजवा दूंगी। गाइस मेरी ना मैगी बच गई थी तो मैंने ना इसमें रख दी कि बाद में खा लेगा ये। और अब ये पता है क्या कर रहा है तो खुद बताना। नहीं खा रहा हूँ। कैसे खा रहा है
ये पकोड़े बनाए मैंने, ये वाले, ये इनको लेके और इनके अंदर मैगी डाल के छेद करके और फिर टेस्ट लेके खा रहा है। बोले बहुत टेस्टी लग रही है। अलबेला इंसान। अभी हम जा रहे हैं मामा के यहाँ पे घूमने, क्योंकि हम घर पे पड़े पड़े बोर हो जाते हैं और हमें कोई नहीं मिलता है यहाँ पे घूमने के लिए, बातें करने के लिए। और मामा के यहाँ पे जाएंगे, वहाँ पे मुझे ये देखो, ये ना इसको मैं स्कूटी चलाने नहीं देती। मैं क्या, घर में कोई नहीं चलाने देता, फिर भी जबरदस्ती इसकी जिद रहती है मैं निकालूंगा स्कूटी। कहाँ जा रहा है? क्यों? गाइस हम मामा के यहाँ पे पहुंच गए हैं और मेरे कजन्स दिखाती हूँ। ये देखो, इसको गुस्सा आ रहा है, देखो गुस्सा आ रहे पकौड़े खा रहे। वंश आ गया। आपको ये बुद्धे भैया तो याद होंगे, IAS ऑफिसर। अभी हम गेम खेल रहे हैं, मुझे नहीं पता कौन सा, लेकिन बताएगा कौन सा गेम है, क्या गेम खेल रहे हो? मतलब मान लो मेरी चांस है, मैं आपको बांधू पट्टियां मुझे देने का, ये जैसे आप लोग है ना मेरे सामने, मुझे आप लोग को मारना है। अगर आप पड़ गई तो ठीक, और हाँ और पड़ गई तो, और पड़ गई तो ठीक है, खेलते हैं, लेट्स गो। मुझे बाहर निकल। बहुत देर हो गई, इसकी बैटिंग है और ये दे नहीं रही है, नाटक कर रही है तब से। बोल रही है मेरे को खांसी है, मेरे को जुकाम है। ये देखो, ये ना अमरूद चाट बनाया इन्होंने। हमारी बाड़ी में अमरूद आ रहे हैं, गेम के बीच में इन्होंने वो ले लिया इंटरवल। ये देखो, ये अमरूद है, हाथ हटा, और इसमें मिर्ची और क्या क्या है, नमक और काला नमक इसने बनाया, इसने क्यूटी। थक गए, पसीने आ रहे हैं मेरे, थक गई मैं, पर मजे आ रहे हैं। मेरी टाइम नहीं आई अभी तक। गाइस अब रिया की टाइम आ चुकी है, इसके बदले बांध रहे हैं। रिया की पट्टी बांधते हुए गाइस हमने गेम खेल लिया है। मेरी हालत देख के लग रहा होगी कितना थक गए हम। मेरी चांस अच्छी गई, मैं इतनी पिटी नहीं। और हाँ, और अब हम करेंगे डांस, लहंगा लुंगी पहन के मीना बाटी गाने पे और हरियाणवी गाने पे। देखना, हमने मीना बाटी ड्रेस पहन ली है हम तीनों बहनों ने, और अब हम डांस करेंगे। एक वो खड़ी देखो, देखो मेरे ऊपर येलो खुलता है, मेरा कलर ना थोड़ा सांवला है तो मैंने येलो पहनी है। इसने पता नहीं क्यों पहनी है, और उसको ब्लू पसंद है। हमने डांस कर लिया है, हम थक गए हैं और ये लोग कुछ खेल रहे हैं। देखो क्या खेल रहे हो? जनवरी फरवरी बच्चों वाला गेम। 4 6 7 8
दो। हम ना पीछे नानी के यहाँ जा रहे हैं, मेरे बड़े मामा का घर पीछे है थोड़ा सा, और मैंने इनको स्कूटी के लिए बोला था तुम निकाल लो वहाँ से, मैं आगे चलूंगी, आगे मिलूंगी। मैं निकाल लेता। हाँ इसको बोला था मैंने, पीछे लड़ रहे हैं, लड़ लो तुम एक बार। फिर उसके बाद इन दोनों से स्कूटियाँ नहीं निकली हैं, फिर मैंने निकाली है। अब हम लेके गाइस हम 4 लोग एक स्कूटी बैठ के जा रहे थे, देखो 2 चलाने वाली है 3 4 क्योंकि मैं हैवी ड्राइवर। और चलाने वाली है रिया। हम बड़े मामा के घर पे आए हैं और मेरे मामा ने बाड़ी कर रखी है, देखो गाइस, कितने सारे अमरूद आ रहे हैं देखो। लेकिन गाइस सच्चे वहाँ पे भी है बहुत कुछ, वहाँ पे अनार भी है, धनिया और बहुत कुछ है यहाँ पे।